Welcome to Kids University. I'm your science teacher and this is your lecture number 3 of grade 8. So my dear students, today we will start chapter 2, changes in matter, what cause them. Today topic is rearranging atoms in chemical reaction. A burning candle undergoes both changes in matter and state. What causes these changes? Look at in this figure. यहाँ पे एक burning candle है, उसकी state change हो रही है, वो melt हो रही है, अपनी state change कर रही है. Okay, there are two types of reaction, physical reaction and chemical reaction. In this figure, which type of reaction occur? This is physical reaction. Physical reaction में क्या होता है कि state change होती है, but जो matter है वो change नहीं होगा. जैसे अगर यहाँ पे ये wax है, wax melt हो रहा है, okay, तो इसका जो matter है वो change नहीं होगा. ऐसा नहीं होगा कि ये wax melt होके iron बन जाए या फिर plastic form में आ जाए, okay? तो physical change ऐसे change को कहते हैं जो कि हमें फिजिकली नजर आता है उसकी शेप में, उसके साइज में, ओके. एंड केमिकल रिएक्शन या केमिकल चेंज हम उसे कहते हैं जिसमें एक न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है, ओके. जिसमें चेंज होके वो एक न्यू मैटर, न्यू सब्सटेंस हमें मिलता है, दैट इज कॉल्ड केमिकल रिएक्शन. केमिकल रिएक्शन में मैटर में जो एटम्स होते हैं वो रीअरेंज होते हैं. प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि व्हाट इज एटम एंड व्हाट इज मॉलिक्यूल, ओके. सो एटम्स की रीअरेंजमेंट होती है केमिकल रिएक्शन में. कैन यू गिव अनदर एग्जाम्पल ऑफ मैटर विच अंडरगोस बोथ चेंजेस इन मैटर एंड इन स्टेट सिमल्टेनियसली. Changes in matter which occur in chemical reactions are due to the rearrangements of atoms or molecules. Have you ever wondered why we arrange things in a certain way? When you want to prepare something, suppose you are making a sandwich. You have two slices of bread and a kebab. How would you arrange your sandwich? Let's place both slices of bread together, then we place a kebab on top. Is this really a sandwich? No, because it is not the correct arrangement for a sandwich. So, what is the correct arrangement? Start with one of the slices, now layer it on the kebab, next place the other slice on top of kebab. Now that is the perfect arrangement of sandwich. In the same way, atoms arrange themselves during chemical reaction from specific product. Consider how water forms from hydrogen and oxygen molecule. In the reaction, the bonds between hydrogen atoms in the hydrogen molecule break down. The bond between oxygen atom in the oxygen molecule also break down. Then each oxygen atom forms a bond with two hydrogen atom, giving rise to a new arrangement in the form of water molecules. Did you notice during the chemical reaction, no new atoms were created, no atoms were destroyed. Either just like the sandwich. The proper arrangement of ingredients or the reactants was all we needed to create a new product. There are four hydrogen atoms, two oxygen atoms on both sides of the reaction. Just like the sandwich, which has two bread slices and one kebab. Now, do an exercise.
Can you rearrange these atoms to form carbon dioxide molecule? Here, two oxygen atoms break their bond and form new bond with carbon atom. These new arrangement result in the formation of carbon dioxide molecule. Now, summary of chemical reaction is, in a chemical reaction, atoms undergo rearrangement. Bonds in the reactants are broken while new bonds are created in the product. No new atoms are created or destroyed in the process. Finally, the rearrangement of atoms in reactant to form a new product. Chemical reaction take place when water is broken down into its elements by passing electricity through it. Chemical reaction कब होता है? For example, जब water को हम क्या करें, उसमें से electricity को हम pass करवाएं, तो water अपने जो elements है उसमें break हो जाए. Okay, यानी वो water नहीं रहेगा, वो वाटर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से मिलके बनता है. तो जब हम इलेक्ट्रिसिटी उसमें से पास करवाएंगे तो वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ब्रेक हो जाएं. ओके, ऑन द अदर हैंड नो केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस व्हेन वाटर इज पुट टू बॉइल बाय पासिंग इलेक्ट्रिसिटी थ्रू अ हीटर इमर्स इन द वाटर. कि अगर हम इसी तरह पानी को बॉइल करते हैं, ओके, तो वो केमिकल रिएक्शन नहीं होता, यानी वहां पे कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होता, क्योंकि वहां पे पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो ब्रेक नहीं होते. ओके, अगर आप घर में पानी को बॉइल करते हैं, ओके, तो क्या होता है, क्या वो पानी चेंज हो जाता है, वो वाटर नहीं रहता. ओके, तो केमिकल रिएक्शन में, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि केमिकल रिएक्शन में हमें एक न्यू सब्सटेंस मिलता है. ओके, सो जब हम पानी को बॉइल करते हैं तो वहां पे केमिकल रिएक्शन नहीं होता. हाँ, एक स्पेसिफिक मेथड से जब हम पानी में से इलेक्ट्रिसिटी को पास करवाते हैं, ओके, तो वो अपने एलिमेंट में ब्रेक हो जाता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, दैट इज कॉल्ड केमिकल रिएक्शन. When chemical reaction occur, energy is usually taken in or given out. जब chemical reaction होता है तो energy क्या होती है? Taken in or given out. It means के chemical reaction को perform करवाने के लिए भी energy required होती है, and chemical reaction जब हो जाता है तब भी जो energy है वो release होती है. When reactants are mixed, energy is used for breaking up the molecules of the reactants into atoms. जब हम reactants को mix करते हैं, reactants, for example, कि जब हम two elements को combine कर रहे हैं, एक new element, एक new हम molecule बना रहे हैं, एक new substance form हो रहा है, okay? तो उन्हें हम क्या कहते हैं? रिएक्टेंट्स. तो जब हम रिएक्टेंट्स को मिक्स करते हैं, एनर्जी इज यूज्ड फॉर ब्रेकिंग अप द मॉलिक्यूल्स ऑफ द रिएक्टेंट्स इनटू एटम्स. के एनर्जी वहां पे यूज होती है, ओके, मॉलिक्यूल्स को ब्रेक करने के लिए. कि अगर रिएक्टेंट्स में मॉलिक्यूल्स हैं तो उनको एटम्स में ब्रेक करने के लिए एनर्जी रिक्वायर्ड होती है. ओके, उनके बिटवीन अगर कोई बॉन्ड होता है तो उसे ब्रेक करने के लिए एनर्जी यूज करते हैं. ओके, द एटम्स देन रीअरेंज देमसेल्फ एंड रिकम्बाइन टू फॉर्म द प्रोडक्ट विद अ रिलीज ऑफ एनर्जी. एटम्स रीअरेंज होते हैं, ओके, और न्यू प्रोडक्ट बनाते हैं. जब वो न्यू प्रोडक्ट बनाते हैं तो वहां पे एनर्जी रिलीज होती है. द अमाउंट ऑफ एनर्जी एक्सचेंज विद द सराउंडिंग्स ड्यूरिंग अ केमिकल रिएक्शन इज द डिफरेंस बिटवीन द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर ब्रेकिंग अप द मॉलिक्यूल्स एंड द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज व्हेन द एटम्स रिकम्बाइन टू फॉर्म न्यू मॉलिक्यूल्स.
The amount of energy exchange with the surroundings के ये chemical reaction होता है, okay? तो जो amount of energy exchange होती है surrounding से, okay? उसका जो difference होता है, वो क्या होता है? Between the amount of energy, यानी जब हम molecules को break कर रहे हैं, केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो रहा है, मॉलिक्यूल्स को हम ब्रेक कर रहे हैं उनके एटम्स में, ओके? तो वो एनर्जी का जो अमाउंट है जो हमें रिक्वायर्ड होता है, ओके? एंड सेकंड के वो अमाउंट ऑफ एनर्जी के जब वो एटम्स रिकम्बाइन होके एक न्यू मॉलिक्यूल बनाते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं, ओके? उस वक्त भी वो अमाउंट ऑफ एनर्जी को रिलीज करते हैं, ओके? तो इन दोनों का जो डिफरेंस है, ओके, ड्यूरिंग द केमिकल रिएक्शन, यानी केमिकल रिएक्शन में जो दो एनर्जी का डिफरेंस है वो क्या है? द अमाउंट ऑफ एनर्जी एक्सचेंज विद सराउंडिंग्स, ओके? लुक एट इन दिस फिगर. This figure shows how nitrogen and oxygen molecules are broken down into free atoms, which then rearrange themselves and recombine to form nitrogen oxide molecules. So, first step mein you can see ke two nitrogen atoms combine hain. It means ke yahan pe नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है एंड सेकंड में टू ऑक्सीजन एटम्स कंबाइन है एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है, ओके? तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे केमिकल रिएक्शन में मॉलिक्यूल्स यानी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स ब्रेक होंगे अपने एटम्स में, ओके? तो यहाँ पे क्या होगा कि ये नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन ब्रेक हो जाएंगे. इनको ब्रेक करने के लिए यहाँ पे एनर्जी रिक्वायर्ड होगी. ये एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे फॉर ब्रेकिंग नाइट्रोजन मॉलिक्यूल इनटू एटम्स एंड सिमिलरली ऑक्सीजन मॉलिक्यूल भी एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे, ओके? ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से एटम में कन्वर्ट होने के लिए, ओके? सो सेकेंड स्टेप में एरो के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नाइट्रोजन मॉलिक्यूल एटम्स में ब्रेक हो गया है एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल भी एटम में. अब ये कंबाइन नहीं है, ये जो टू नाइट्रोजन एटम कंबाइन थे अब ये कंबाइन नहीं है. अब यहाँ पे ये रिकम्बाइन हो रहे हैं, प्रोडक्ट फॉर्म कर रहे हैं, ओके? तो यहाँ पे ये क्या करेंगे, एनर्जी को रिलीज करेंगे. एनर्जी गिवन आउट ड्यूरिंग रिकॉम्बिनेशन ऑफ एटम, ओके? तो यहाँ पे एनर्जी रिलीज होगी. देन ये क्या करेंगे, नाइट्रोजन, वन नाइट्रोजन एटम कंबाइंस केमिकली विथ वन ऑक्सीजन एटम टू फॉर्म वन नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल्स, ओके? तो आप यहाँ पे लास्ट में एरो के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे वन नाइट्रोजन और वन ऑक्सीजन एटम कंबाइन हो गए, इन्होंने फॉर्म किया नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल्स, ओके? तो यहाँ पे टू नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल्स फॉर्म हुए हैं, यानी जो हमें प्रोडक्ट मिला है वो क्या है, टू नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल. यू कैन सी के वन नाइट्रोजन एंड वन ऑक्सीजन एंड सेकेंड अगेन वन नाइट्रोजन एंड वन ऑक्सीजन, ओके? ये कंबाइन नहीं है, ये अलग हैं. तो इट मींस के यहाँ पे टू नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल्स हमें प्रोडक्ट में मिले हैं. सो N2 प्लस O2, अब उसी इक्वेशन को हमने केमिकल फॉर्मूले में लिखा है, यानी केमिकल इक्वेशन उसकी हमने लिखी है N2. इट मींस टू नाइट्रोजन एटम्स थे, यानी नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल प्लस ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स कंबाइन होके इन्होंने फॉर्म किए हैं टू नाइट्रोजन ऑक्साइड मॉलिक्यूल, ओके? केमिकल रिएक्शन है ये बिटवीन नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स, ओके? यहाँ पे रीअरेंजमेंट हुई है एटम्स की, ओके? ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शन.
A chemical equation is used to describe chemical reaction. So, हम किसी भी chemical reaction को describe करते हैं एक chemical equation के साथ. Chemical equation में हम लिखते हैं chemical formulae, जो कि हमने previous chapter में पढ़े थे कि chemical formula क्या होता है. ओके, तो केमिकल फॉर्मूले की हेल्प से हम केमिकल इक्वेशन बनाते हैं जो कि हमें बताती हैं केमिकल रिएक्शन कि किसके बिटवीन केमिकल रिएक्शन हुआ है, कितने एटम्स फॉर्म हुए हैं, कितने मॉलिक्यूल्स बने हैं, कितने एटम्स ब्रेक हुए हैं. ओके, कौन सा एटम कौन से एटम के साथ रिकम्बाइन हुआ है. अंडरस्टैंड? सो यहाँ पे एक इक्वेशन है, वन सल्फर एटम है, S डिनोट करता है सल्फर को. ओके, सो वन सल्फर एटम है यहां पे. जब मैं बात कर रही हूं एटम की तो इट मींस कि यहां पे वन सल्फर है. ओके, नाउ सेकंड में आप देखें वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, यानी जब मैं बात कर रही हूँ वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की तो इट मींस के यहाँ पे मॉलिक्यूल का मतलब प्रीवियस लेक्चर में प्रीवियस चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं कि मॉलिक्यूल्स में टू या टू से ज्यादा एटम्स कंबाइन होते हैं. ओके, तो वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल एंड वन सल्फर एटम कंबाइन होके बनाते हैं वन सल्फर डाइऑक्साइड. ये भी केमिकल रिएक्शन है. ओके, यहाँ पे क्या है, द नंबर ऑफ ईच काइंड ऑफ एटम बिफोर एंड आफ्टर द रिएक्शन इज इक्वल. नो एटम्स आर क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड इन अ केमिकल रिएक्शन, दे रीअरेंज देमसेल्फ टू फॉर्म न्यू मॉलिक्यूल्स. ओके, यहाँ पे कोई एटम ना ही डिस्ट्रॉय होता है ना ही क्रिएट होता है. ओके, ये क्या होते हैं, रीअरेंज हो जाते हैं और एक न्यू मॉलिक्यूल फॉर्म करते हैं. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड माय लेक्चर एंड आई एम गिविंग यू सम असाइनमेंट अकॉर्डिंग टू दिस टॉपिक. नाउ क्वेश्चन नंबर वन, व्हाट विल हैपन टू द एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ अ सब्सटेंस व्हेन इट अंडरगोस अ केमिकल रिएक्शन. नाउ क्वेश्चन नंबर टू, ड्रॉ फिगर 2.1 ऑन पेज नंबर 10 विद लेबलिंग. सो आपको चैप्टर को रीड करना है पेज नंबर 10 एंड 11 को थॉरली, देन आप इसके आंसर देंगे एंड फिगर 2.1 आप ड्रॉ करेंगे इंटरलीफ पेज पे. ओके, नीटली आपको इसको ड्रॉ करना है विद लेबलिंग एंड इक्वेशंस. Understand? Take care and Allah Hafiz.